मेरे प्यारे बड़े साथियों, कैसे हो आप सब? उम्मीद करता हूँ सब ठीक होंगे, अच्छे से होंगे। तो मेरा जो फिलहाल नाइट ड्यूटी था और अभी सुबह के 7 बज रहे होंगे और मैं जो मशीन ऑपरेट कर रहा था वो है सेनी 210, जो कि मैं बैठा हुआ हूँ। न्यू मशीन है, एकदम फुल एसी है, कोई टेंशन नहीं है। और पीछे अभी जेसीबी चालू है, मैं आपको बताता हूँ। यहाँ पर देखिएगा तो जेसीबी देख सकते हैं, वो अभी सुबह चालू हुई है। मैं तो फिलहाल नाइट से ही कर रहा हूँ। ये रही अपनी सेनी 210 मशीन, जो कि फुल एसी है, न्यू मशीन है। ठीक है, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पर।